बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम अफाक सन सीरीज ग्रेड 7 में यूनिट नंबर 14 द किंग ऑफ बर्ड्स एक सबक है, इसकी हम रीडिंग करेंगे। तो चलते हैं रीडिंग की जानिब। फीचर्स, खसूसियात। The eagle has a strong and powerful body, bulky head, and sharp beak, which makes it different from other birds of prey. उक़ाब एक मजबूत और ताकतवर जिस्म, बड़ा सर और तेज चोंच रखता है, जो उसे दूसरी शिकारी परिंदों से मुख्तलिफ बनाता है। Even the smallest of its species has a larger wingspan than all other birds. यहाँ तक कि इसकी सबसे छोटी नस्ल के परों का फैलाव दूसरी तमाम परिंदों से ज्यादा होता है। It flies fast and straight due to its strong and large wings. ये अपनी मजबूत और बड़े होने की वजह से तेजी से और सीधी उड़ती है। Eagle species vary in size and weight. उक़ाब की नस्लें यानी किस्में साइज और यानी कद और वजन में मुख्तलिफ होती है। Some species are just 16 inches in length and 1/2 kilogram in weight. On the other hand, some are 39 inches in length and 6 kilogram in weight. कुछ अक़साम की लंबाई सिर्फ 16 इंच और वजन 1/2 किलोग्राम है। दूसरी तरफ कुछ की लंबाई 39 इंच और वजन 6 किलो होते हैं। The eagle has a sharp curved beak, perfectly designed to rip apart the flesh of its prey. उक़ाब की एक तेज मुड़ा हुआ चोंच होती है, जो अपने शिकार के गोश्त को चीरने के लिए बिल्कुल डिजाइन की गई है। Its legs are strong and talons are pointed and sharp. इसकी टांगें मजबूत और पंजे नुकीले और तेज होते हैं। The eagle has an average lifespan of 20 to 30 years. उक़ाब की औसत उम्र 20 से 30 साल होती है। Did you know? क्या आप जानते हैं? An eagle's eyeball is almost the same size as a human eye. उक़ाब की आंख का गोला तकरीबन इंसानी आंख के साइज का होता है। Eagles can see 3 to 8 times better than an average human can. उक़ाब एक आम इंसान के मुकाबले में 3 से 8 गुना बेहतर देख सकते हैं। They have the sharpest eyesight among all animals. इनकी नजर तमाम जानवरों में से सबसे तेज होती है। An eagle can see clearly even from a height of 3 kilometers. उक़ाब 3 किलोमीटर की बुलंदी से भी साफ देख सकता है। Its eyesight is particularly useful during hunting. शिकार के दौरान इसकी बीनाई खास तौर पर
मुफीद होती है। साउंड, आवाज। Rarely does the eagle make any sound. उक़ाब कभी कभार कोई आवाज निकालता है। Some species like the sea eagles and the mountain eagle create a sharp whistling sound that can be heard from a distance of 1 kilometer. समुद्री उक़ाब और पहाड़ी उक़ाब जैसी कुछ नस्लें एक तेज सीटी बजाती है जो 1 किलोमीटर के फासले से सुनी जा सकती है। नेस्ट, घोंसला। Eagle nests are known as eyries. उक़ाब के घोंसले एरीज यानी बुलंद आशियाना के नाम से जाने जाते हैं। They are found in tall trees and on cliffs. वो ऊंचे दरख्तों और चट्टानों पर पाए जाते हैं। Male and female eagles build their nests with sticks. नर और मादा उक़ाब लाठियों से अपने घोंसले बनाते हैं। The female eagle lays 2 or 3 eggs in a year. मादा उक़ाब एक साल में 2 या 3 अंडे देती है। It requires 3 to 4 years for the chick to become an adult eagle. चूजे को बालिग उक़ाब बनाने के लिए 3 से 4 साल दरकार होते हैं। For more updates, subscribe to our channel.